हे दोस्तों, हेलो एवरीवन। देखो, उम्मीद नहीं थी वो ही हो गया। मम्मी ने जैसे ही कपड़े सुखाए और बारिश आ गई। किस किस को बारिश पसंद है? बारिश देखते ही और चाय और पकोड़े की क्रेविंग होने लगी। कौन कौन बारिश के मजे लेना चाहता है? वीडियो देख के अपना मन भर सकता है, क्योंकि हमला अचानक हुआ है। बारिश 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 मांगते मांगते बारिश हो गई। मेरी फनी वीडियो पे थोड़ा हंस लो, अगर हंसी आ रही है तो। जबरदस्ती से कोई नहीं हंसने का। क्या मम्मी ने मना किया है कि फालतू में दांत नहीं निकालने का। चलो कमेंट करके बता देना कैसा लगा लॉन्ग वीडियो। कोशिश की है, फर्स्ट लॉन्ग वीडियो है ना। थैंक यू, बाय बाय।